देखो दोस्तों, आज हमारे पास बहुत सारे मजे मजे के खिलौने हैं। हम आपको दिखाते हैं कौन कौन से खिलौने हैं। चलो आप देखो और हमें नाम भी बताइए कौन कौन से हमारे पास खिलौने हैं दोस्तों। चलो शुरू करते हैं। एक साइड से इब्राहिम, कुछ हमें दिखाइए। देखो दोस्तों, ये क्या चीज़ है, हमें इसका नाम बताओ। क्या चीज़ है दोस्तों? ये है मिक्सचर ट्रक। वाह, चलो इसको नीचे रखते हैं और ये देखते हैं। वाह, इस बच्चे के पास क्या है दोस्तों? वाह, ये है किंग कंपनी का डॉम ट्रक। वाह, बहुत अच्छा और बड़ा है। चलो आगे देखते हैं। वाह दोस्तों, ये देखिए, ये है हमारे पास बुलडोजर। दोस्तों इतना अच्छा है। देखते हैं इस बच्चे के पास और क्या आ गया। इसके पास कुछ नई चीज है। चलो आप इसको सीधे करते हैं। वाह दोस्तों, फायर ट्रक। वाह, इसके पास है फायर ट्रक। चलो और देखते हैं। ये क्या है दोस्तों इसके पास? ऑरेंज कलर का डंप ट्रक। वाह, बहुत मजे का ट्रक है दोस्तों। आप देखते हैं इस बच्चे के पास क्या है। ये देखिए, वाइट कलर की कार। बहुत अच्छी गाड़ी है दोस्तों। वाह दोस्तों, ये देखिए बच्चा इतने सारे खिलौने कहाँ से लेके आ जाता है। देखते हैं ये क्या करता है। वाह दोस्तों, ये 4x4 का बहुत बड़ा ट्रक है दोस्तों। इतना अच्छा ट्रक। आगे देखते हैं और क्या लेके आया ये लड़का। वाह दोस्तों, ये है ट्रैक्टर। फॉरम ट्रैक्टर, बहुत प्यारा दोस्तों। इसका कलर क्या है आपको पता है? इसका कौन सा कलर है दोस्तों? कौन सा है बताइए आप नाम। इसका कलर है येलो, ब्लैक और ब्लू। आप देखते हैं इसके पास क्या है दोस्तों। ये तो कुछ नया लेके आ गया। ये तो एक्सीवेटर है दोस्तों। वाह, बहुत अच्छा है। अब ये देखते हैं इसके पास क्या है दोस्तों। ये तो कचरा उठाने का ट्रक है, वेस्ट ट्रक है दोस्तों। बहुत अच्छा है दोस्तों। इसमें कुछ और फंक्शन भी हैं। चल देखते हैं दोस्तों। ये तो हेली खुल भी जाता है दोस्तों। अरे ये क्या है? ये तो इसके पंख भी हैं दोस्तों। दोस्तों ये देखते हैं, ये वाटर टैंकर दोस्तों। बहुत बड़ा वाटर टैंकर दोस्तों। इसका कलर कौन सा है दोस्तों? येलो, रेड और ब्लैक। चलो आप देखते हैं दोस्तों, ये क्या लेके आ गया ये बच्चा। वाह दोस्तों, ये है रोड रूलर। दोस्तों आपको ये खिलौने कैसे लग रहे हैं? लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और देखते हैं क्या है हमारे पास। वाह दोस्तों, ये एक और आ गया ऑरेंज कलर का डंप ट्रक। वाह, ये देखिए अब क्या आ गया दोस्तों। ये है जेसीबी ट्रैक्टर। बहुत प्यारा है दोस्तों ये। आप देखते हैं दोस्तों इसके पास क्या आया। ये आगे दोस्तों क्रेन। दोस्तों इसके पास तो बहुत सारे खिलौने हैं दोस्तों। चलो इनके चेक करते हैं क्या है इनके पास। ये देखो दोस्तों, ब्लू कलर की है क्रेन। वाह, और क्या है आपके पास? वाह दोस्तों, बुलडोजर आ गया। वाह, अरे नहीं, इन्होंने तो मुझे थका दिया दोस्तों। ये देखो दोस्तों, ये एक्सीवेटर क्रेन। और ये क्या है? वाह दोस्तों, ये है ट्रैक्टर। वाह दोस्तों, तो कैसी लगी वीडियो आपको? चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। बाय बाय।